हरि ओम तत्सत। ओम नमोस्तु अनंताय सहस्रमूर्ति सहस्रपादाक्षि शिरोरुभावे सहस्र नामने पुरुषाय शाश्वते सहस्र कोटि युग धारण नमः। आइए प्यारे बहन भाइयों, प्यारी जीवात्माओं, प्यारे राजकुमारों, प्यारी राजकुमारियों, सुबह सुबह का समय बहुत ही विशेष होता है ध्यान भजन सत्संग के लिए। मलयगिर की जो पवन है, जहाँ साधु संत ध्यान कर रहे होते हैं, वे परमाणु सब जगह घूम रहे हैं। थोड़े प्रयास से ध्यान नहीं जाता है। आज दिन गुरुवार है, जिसे बृहस्पतिवार, वीरवार और जुमेरात भी कहते हैं, और उतरते भादवे की नौमी तिथि है। विक्रमी संवत 2077, अंग्रेजी तारीख 27 अगस्त सन 2020। प्यारे बहन भाइयों, आपने कई बार सुना होगा ये जो कलयुग का वास परीक्षित जी महाराज ने 5 जगह बताया, उनमें सबसे पहली जगह झूठ है, दूसरी जगह नशा, तीसरी जगह जुआ, चौथी जगह दुराचार और 5वीं जगह अभक्ष्य भोजन है, और छठी नंबर 2 भी है। स्वर्ण आदि में भी कलयुग रहता है। इस पर तनिक ध्यान दें। कई बार चर्चा करी हमने, लेकिन आज हम इतनी गिरफ्त में आ गए इस कलिकाल की कि हमें ये बुरा नहीं लगता। बल्कि जब हम किसी को ठगते हैं, किसी से कपट करते हैं, किसी के हितों को नुकसान पहुंचाते हैं, तो अच्छा लगता है हमें। और ये सब काम हम छुप कर करते हैं। किसी को हमारी चोरी का, हमारी बेईमानी का, हमारे कपट का ज्ञान ना हो जाए। बहुत भयंकर भूल है, भयंकर से भयंकर भूल है। ऐसा हो ही नहीं सकता, कभी हुआ ही नहीं। शायद एक बात सुनी होगी आपने, ईशक मुसक खांसी खुशक खैर खून मदपान, इतने छुपाए ना छुपाए प्रकट होना था। देखो 5 चीज हैं। ईशक किधर है हमारा ईशक? झूठ में है, सच में है, भगवान में है, संसार में है, भोगों में है। कहाँ है हमारा ईशक? मूसक, अगर हमें सजा होगी, जेल चले गए, चाहे अपराध करके गए, चाहे जन कल्याण के लिए सत्याग्रह आदि करके गए, किसी भी तरीके से गए, और खांसी खुशक सुख का दशका, और खैर खून तंदुरुस्ती, और मदपान नशा, किसी भी प्रकार का नशा, ये 5 चीजें छुपाए नहीं छुपती। अगर कोई भाई बहन इन्हें छुपाना चाहता है तो भयंकर भूल में है। न उसकी पूजा लगती है, न उसका पाठ लगता है, न उसका हवन लगता है, न उसका दान लगता है। वाणी से तो बहुत ज्ञान की बात बोलता है वो, लेकिन अंदर बैठे प्रभु का अनादर करता है, गुरुजनों का अनादर करता है, सरकार का अनादर करता है कई जगह। तो ये बातें बहुत गहराई से, बहुत प्यार से, बार बार हमें सोचने, कहीं हमारे जीवन में ऐसा अपवाद तो नहीं हो रहा। अगर हो रहा है तो तुरंत भगवान को साक्षी करके कर्म बदलें, छोड़ें इन बुराइयों को। देखो, नशे 8 प्रकार के बताए हैं शास्त्रों में। सारे तो मेरे ध्यान नहीं है, कुछ कुछ हैं। सबसे बड़ा नशा तो अज्ञान का ही होता है। हम ज्ञान को, अज्ञान को ज्ञान मान लेते हैं, ये अज्ञान का नशा है। और पहचान इसकी चिंता, भय, क्रोध, वासना, लोभ, ये सब हमारे संग रहते हैं और हम अपने को ज्ञानी मानते हैं, तो अज्ञान की पहचान है। दूसरा नशा है जाति का नशा।
मैं ब्राह्मण हूँ, मैं क्षत्रिय हूँ, मैं वैश्य हूँ। तीसरा, कुल का नशा, हमारा बहुत बड़ा कुल है, हम बहुत ऊंचे कुल के आदमी हैं। चौथा, विद्या का नशा, मैंने बहुत विद्याएं पढ़ी हैं, MA BEd LLB पता नहीं कितनी डिग्रियाँ मेरे पास है। पांचवा, रूप का नशा। छठा, जवानी का नशा। सातवां, सत्ता का नशा। छोटे से पद से लेकर बड़े बड़े पदों तक जो नशे होते हैं सत्ता नशे कहे जाते हैं। एक और है, कौन सा है मेरे ध्यान नहीं रहा। एक भी नशा अगर हमारे पास है तो कलिकाल है, इसलिए बहुत सावधान रहने की जरूरत है। और जब तक हम अपने दोषों को छुपाकर अपनी प्रशंसा अपने मुंह करते हैं, अपनी खासियत बताते हैं और जनता में से दूसरों को हम अपने से हीन मानते हैं, निश्चय ये भी अज्ञान का नशा है। चूंकि आत्म तत्व जो है दो नहीं होते, किसी की आत्मा अच्छी मंदी नहीं हो सकती। अच्छे मंदे मन हो सकते हैं, बुद्धि हो सकती है, वाणी हो सकती है, चित्त हो सकता है, शरीर हो सकता है, सब कुछ अच्छा मंदा हो सकता है, लेकिन आत्म तत्व अच्छा मंदा नहीं हो सकता। और प्यार से ये समझें कि जितने मेरे संबंधी हैं, घर के, पड़ोस के, रिश्तेदार और ये गांव में जनता जनार्दन, ये सब मेरे प्रभु का रूप है। पहचानिए, आपको स्त्री के रूप में प्रभु मिले हुए हैं, बच्चों के रूप में आपको प्रभु मिले हुए हैं, पशुओं के रूप में आपको प्रभु मिले हुए हैं, मित्रों के रूप में आपको प्रभु मिले हुए, शत्रुओं के रूप में आपको प्रभु मिले हुए, पेड़ पौधों के रूप में आपको प्रभु मिले हुए, कीड़े मकोड़ों के रूप में, पशु पक्षियों के रूप में, संपूर्ण सब जितने आकार हैं सब प्रभु के तो हैं। लेकिन सीधे समझ में नहीं आएगा, इसके लिए चिंतन करना होता है, इसके लिए प्रभु की शरण में आना होता है। प्रभु गुरुओं के भी गुरु हैं, पिताओं के पिता, माताओं की माता, मित्रों के मित्र हैं और सबके लिए सुलभ है। ये बात भूल जाइए कि हम कलयुगी जीव हैं, अपराधी हैं और हमें कहाँ प्रभु के दर्शन होंगे। बिल्कुल झूठ। जब आप चाहें तब हो सकते हैं, सच्चाई से, प्रेम से, समर्पित होकर के जब चाहें हो सकते हैं। आवश्यकता है श्रद्धा और विश्वास की। बस आज इतना ही। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुर्भाग् भवेत्। हरि ओम तत्सत। हमारे फ़ोन नंबर तो आप जान गए होंगे, लेकिन नए दर्शकों के लिए, नए श्रोताओं के लिए हम रोजाना बताते हैं। जियो का नंबर है हमारा 75 00 39 75 35। एयरटेल का नंबर है 96 900 54 725। ये हमारा व्हाट्सएप का नंबर है। व्हाट्सएप पर मैं आपको रोज सलाह देता हूँ, मत भेजें आप सुनी सुनाई, पढ़ी पढ़ाई कहीं कोई बातें जिनको आपने अपने जीवन में नहीं उतारा, इस बात मत भेजिए आप हमारे पास। और एक चमचागिरी मत करिए आप, झूठी बड़ाई मत करिए। हम नहीं हैं बड़ाई लायक, बड़ाई लायक परमात्मा है। बड़ाई करनी हो तो इनकी करिए। चमचागिरी बहुत होती है आजकल, जो हमें गिराती है, करने वालों को भी, सुनने वालों को भी। कई वीडियो में इसकी चर्चा कर चुके हैं, तो इसलिए ज़रा सावधान रहिए और हिंदी का प्रयोग कीजिए, हिंदी को प्रोत्साहित कीजिए। हिंदी हमारी राष्ट्रभाषा है, मातृभाषा है। अंग्रेजी की टांग मत तोड़िए अनावश्यक रूप से, अपने को विद्वान दिखाने के लिए गौरवान्वित महसूस मत होइए अंग्रेजी बोलकर, बल्कि शर्माइए। ये शर्म की बात है कि हम अपने बंधुओं में भी, अपने समाज में भी, जनसाधारण में भी अंग्रेजी बोलकर अपने को विद्वान जाहिर करते हैं। वो हमारी भूल है, भयंकर भूल है। बुरे अपशब्द हैं और ज़्यादा तो मैं नहीं कहता। बचिए इस झूठी बुराई से। अंग्रेज नहीं हैं, हम भारतीय हैं। अपनी संस्कृति की ओर लौटिए। धन्यवाद।